अगर आपके घुटने में कट कटकी या पंपिंग साउंड आपको महसूस होता है या आपको सुनाई देता है तो उसके 3 कारण होते हैं। होता क्या है कि ये पटेला जो आप देख रहे हैं ये अपनी जगह पे मूव नहीं करती है, वो डेविएट या शिफ्ट हो जाती है इधर या उधर। इसी वजह से आपको क्लिकिंग की आवाज आती है। या उम्र बढ़ने के साथ देखा जाता है कि ज्वाइंट का डिजेनरेशन होने लगा, इसी वजह से ज्वाइंट स्पेस कम हो जाता है। इसका तीसरा सबसे बड़ा कारण होता है कि जो लिगामेंट्स आप देख रहे हैं ये बहुत ज्यादा वीक हो जाता है, इसकी वजह से भी क्लिकिंग की आवाज आपको सुनाई देती है। तो इसमें आपको करना यह है, कुछ एक्सरसाइजेस को करना है जिससे आगे चल के अगर आपकी एज कम है और क्लिकिंग की आवाज आ रही है तो आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस या गठिए की प्रॉब्लम ना हो। तो इसके लिए हमने एक वीडियो बना रखा है, तो हमारा चैनल है फिजियोवैदिक क्लिनिक के नाम से, वहां जाकर के आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं। थैंक यू।